नमस्कार, कला कहानी में आपका स्वागत है। कला कहानी में हमारे आज के मेहमान हैं पंडित देवाशीष भट्टाचार्य। ही इज वन ऑफ इंडियाज मोस्ट रिकॉग्नाइज्ड इंस्ट्रूमेंटलिस्ट इंटरनेशनली एंड रिवर्ड बाय गिटारिस्ट द वर्ल्ड ओवर। हाईली क्रिएटिव, ही हैज क्रिएटेड नॉट जस्ट वन बट फोर न्यू म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ही इज अ ग्रैमी नॉमिनी एंड इट नीड्स नो इंट्रोडक्शन। पंडित देवाशीष भट्टाचार्य किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और ये हमारा सौभाग्य है कि आज वो हमारे बीच उपस्थित हैं। देवाशीष भट्टाचार्य जी, वेलकम टू कला कहानी। नमस्ते साधना जी, आई एम वेरी वेरी हैप्पी टू बी इंक्लूडेड इन दिस ऑस्पिशियस सीरीज ऑफ कला कहानी फॉर कलाकार। थैंक यू। अच्छा ये बताइए, योर म्यूजिकल डेब्यू वॉज एट द एज ऑफ 4 and you had none other than the great Ustad Karamatullah Khan ji who accompanied you on the tabla. How did this happen? And if you gave a performance at the age of 4, when did you start learning? Well, it is a kind of a miracle or something has happened when I was 3 years old. I was in a village house. My father then in was in 62 or 63. So in by 66 we moved to the village from Barasat, and he brought a guitar, Hawaiian guitar from his office. Somebody gave it to him to just keep in the household. And my mom taught me Sarigama Padanisa, gliding the bar, and then I started playing a lot of stuff. And then, because I was already listening there, practice, my father used to sing and play tabla with my mom, and mom used to play harmonium or tanpura and sing from my childhood. So I started experimenting, and then a senior guitarist from Barasat, who was a disciple of a late Rajat Nandi, who was a Hawaiian guitarist from Kolkata, learned Hawaiian music, Western guitar. He was a master and legend. So the rumors kept on moving, and then October 2nd on Gandhiji's birthday, there was a national program of children in All India Radio. So they asked my father if my father can bring me to the studio. There was a lot of children, and I picked up my, when it came my turn, I have given 5 minutes to play something live. And then somebody was accompanying me, and later I found that there was a casual tabla ad hoc duty. It was his duty. But Rabindranath Kanta was staff artist of All India Radio Kolkata at that time. So he said, no, I will play with this age, but he said, ye lande ke saath main ho jaunga. So karke unko hata ke wo baith gaye. So mujhe malum nahi pada kya hai, to unhone bola humko ki saath mein kaun aaya, matlab pitaji aaya. तो तुम बाहर जाकर वेट करो, मैं बाद में आता हूँ, मिलता हूँ तुम लोगों। तो आके करमत खान साहब ड्यूटी रूम से आके मिलते थे, आके पिताजी से मिले और बोले ये बच्चों को संभाल के रखना, इतना ही उन्होंने कहा था। बहुत बड़ी बात है। अच्छा ये बताइए, आपके पेरेंट्स ने आपको म्यूजिक में इनिशिएट किया और आपके साथ साथ आपके भाई और बहन को भी किया, बिकॉज दे आर बोथ म्यूजिशियंस। Sutapa is a singer and my brother is a tabla player. They are very extremely talented and they are doing good in their own profession and whenever music is concerned. And mummy to Gwalior ghat se sikhi hui aur pitaji Patiala se. So magar un logo ne pesha nahi ki, us zamane mein meri nana ji meri mummy ko वहाँ गाने की इजाजत नहीं दी थी, क्योंकि उस जमाने में वो एजुकेटेड बंगाली ब्राह्मीण फैमिली का लड़की बाहर जाके गाएगी, उसमें थोड़ा सा डाउट था। तो मगर पिताजी तो ही वॉज द फर्स्ट जनरेशन आफ्टर द हाउस बर्न इन टूडेज बांग्लादेश, दे फ्लेड, brothers fled and away from East Bengal and took shelter in
साबरमे चौधरी जमींदार साबरमे चौधरी के घर इन कोलकाता एंड दे प्लेड फुटबॉल अगेंस्ट ब्रिटिश एंड स्कोर्ड गोल टू गेट अ जॉब. आपको भी मुश्किलों का सामना करना पड़ा क्या, खासतौर से जब आपने ये मॉडिफाइड गिटार सीखना शुरू किया? क्या है, मैंने गिटार को तो उस वक्त जैसे मेरा अपना खास दोस्त जैसा अपना लिया, एक नादानी से, बचपना से, एक सरलता से. और मैंने सोचा जो दुनिया का जो भी इमेजेस है म्यूजिक का, ये सारे मेरे अपना 6 तार की हवान गिटार में उतारू. मगर सामने कोई नहीं थे, कोई एग्जाम्पल तो है नहीं इस जमाने में. सबको भगवान माना, जितने बड़े दिग्गज है सितार सरोद गाने में, सबको भगवान मान के शुरू तो किया था मैंने अपने मन से. गाना उतरना है, कोई भी गाना है जिसे जागो मोहन प्यारे तू तो जागो, वो बाएं हाथ कैसे उसका मीर निकालेगा, मूर्ति निकालेगा, वो हमको सामने बैठ के दिखाने वाला कोई नहीं था, क्योंकि गिटार में सिखाने वाले कुछ नहीं थे. तो मैंने वेस्टर्न म्यूजिक गिटार में सीखा है, और उसमें क्लासिकल का जो गायकी है, राग संगीत का जो गायकी है, जो तंत्रकारी है, वो तो था नहीं. तो इधर उधर से मुझे तो पूरे डार्क अंधकार किससे नोच नोच के रोशनी निकालना पड़ा. तो वो काम आसान नहीं है. हालांकि मैं इसको पागल नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, क्योंकि मुझे भगवान ने वो शक्ति दिया था जो कहीं कहीं से जो भी है चीज निकाल के अपने गिटार में उतारने का हिम्मत और शक्ति और बुद्धि सब भगवान ने जुटाया. मगर ये जरूर कहूंगा उस जमाने में जिन दो हस्ती को मैंने जिंदगी में भगवान माना था दूसरे साजों में, बाद में उनका न्यूज़पेपर में जो पढ़ने को मिला था कि गिटार में क्लासिकल म्यूजिक होना ही नहीं चाहिए, हो ही नहीं सकता, तो एक तरफ से वो हमारे लिए बड़े मतलब हार्ट ब्रेकिंग था. मगर दूसरे तरफ वो हमको और चैलेंज दिया जो बेटा तुमको प्रमाण करना होगा जिंदगी में. कोई भी साज का जब जहाँ कोई एक रेफरेंस एक हिस्ट्री नहीं है, वो साज को सामने लाना बहुत कठिन काम है, बल्कि मैं कहूँगा ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. तो अपना कंट्री में जो राग संगीत, जो तंत्र वाद्य गायक गायकी का जो इतना बड़ा इतिहास है, उसमें तो गिटार है नहीं. तो गिटार का अपना कंट्री में एक तो था फिल्म संगीत और पॉपुलर संगीत में बजाने का जो एक 1930 ऑनवर्ड जो एक शुरुआत हुआ था, और उसमें वेस्टर्न गिटार भी का भी एक तंत्रकारी का एक वो अलग स्टाइल था, वो एक ग्रुप ऑफ पीपल. और एक तरफ है सितार सरोद रूपत धमार ख्याल ठुमरी एक ग्रुप. तो मुझे हमेशा दोनों ग्रुप के बीच में से रास्ता निकल के जाना पड़ता था, क्योंकि वो कहते थे राइट साइड कहते थे अरे यार ये तो गिटार बजाता है मगर इंडियन क्लासिकल बजाता, और ये दूसरे लोग बोलते हैं ये तो इंडियन क्लासिकल बजाता है मगर गिटार में बजाता. मैंने गिटार पर रागदारी मेरा सीखना हुआ 21 साल की उम्र से, मगर मैंने उससे पहले गायन सीखा पिताजी माताजी से, फुल फॉर्म ख्याल ठुमरी दादरा गाने का. और उसके बाद पंडित मणिलाल जी नाग जी का पिताजी विष्णुपुर घराने की सुरबहार एंड सितार वादक आचार्य गोकुल नाग जी से मैंने सितार का तंत्र वादन अंग सीखा. उसके बाद मैं पंडित अजय चक्रवर्ती जी से गायन का कंटिन्यू किया था जब पिताजी का हार्ट अटैक हो चुका था ऑलरेडी, तो दैट हैज गिवन मी अ कंटिन्यूएशन. और उसके बाद उन्होंने मुझे भेजा था पंडित ब्रिजभूषण गावड़ा जी जो गिटार के हमारे देश के पिता जिनको हम समझते हैं स्वर्गवासी गुरु जी, तो उनके घर मैं चला गया प्रोफेशन छोड़. मैं उनके पास कुल मिला के 10-11 साल रहा, उससे 7 साल तो मैं
पूरा रहा, मतलब दुर्गा पूजा के समय थोड़ा थोड़ा छुट्टी मिलता था, या तो कोई कुछ कलकत्ता में कुछ काम है तो वो खुद भेजते थे हमको कि करके आरती के आ जा, तो वो वापसी का टिकट भी बना के भेज देते थे ताकि आप नहीं कह पाएंगे ये पापा टिकट नहीं मिला। तो ऐसा बताइए कि आजकल तो उस तरह से शिक्षा होती नहीं है कि आप गुरु के घर में रहें और 24 घंटे वहीं रहें और जब गुरु जैसे सिखाए आप सीखे। सो व्हाट वाज इट लाइक लर्निंग इन द वेरी ट्रेडिशनल गुरु शिष्य परंपरा? अभी देखिए भाई, ये बात आप अगर हमसे पूछे तो मैं आपको ये कहूंगा, मेरे जेनरेशन में कितने लोगों को ये सौगात हुआ घर कल्चर कम्फर्ट जोन छोड़ के एक दूसरे कल्चर, एक मारवाड़ी के घर जाके, एक बंगाली होके मछली चावल छोड़ के रोटी सब्जी अचार खा के गुरु के पास रह के उनके भाषा में बात करके उनका मन मना के उनको मना के उनसे सीख सीख के 10 साल बाद उनका आशीर्वाद मुझे मिला। हाँ, आप भी जाके बजा सकता है, ऐसे हमारे जेनरेशन को भी बहुत कम। इसलिए आई फील वेरी लकी दैट there was something has attracted me to come to him and stay that long without asking any stupid question. और उनका बहुत आशीर्वाद आपको मिला। बहुत बहुत, उनका खुद का साथ भी मुझे दे दिया वो जाने के लिए। अच्छा, now having said this, you created not one, not two, not three, but 4 new musical instruments. मतलब ये क्यों क्यों जरूरत पड़ी, कैसे हुआ ये? तो स्वामी विवेकानंद जो मेरा धर्म गुरु है, उन्होंने कहा है अगर कोई चीज को ऐसे खोजो, ऐसे चाहो तो वो जिंदगी में जरूर आएगा। तो मैंने बचपन में वो 6 तार के गिटार में जो नुआंसेस मैंने सुना, कबीर खान साहब का रुद्र वीणा, मुश्ताक अली खान साहब जो देवू दादा की गुरु जी थे, उनका सुरवाहार गोकुल दादू का सुरवाहार सिंगर, और अली अकबर खान साहब का सरोद, और सारे बड़े गुलाम अली खान साहब का गायकी का अंग, आमिर खान साहब का जो वो शांति है संगीत का, ये सारे मैं गिटार में अलग अलग रंग में लाना चाहता था। पहला हुआ था चतुरंगी, दैट वाज एक्चुअली इन माई नॉलेज If I tell you truthfully, if I tell you, in my knowledge, that was the first resonating slide guitar. क्योंकि उसके पहले सरोदार कोई गिटार नहीं, सरोद लगे हुए कोई गिटार नहीं। And 1977 and 1978, 2 साल में जब मैं 14-15 साल का था, तब मैंने इसको मेरा मन में एक छवि आया जो इसको चिकारी सामने कर दूं, क्योंकि चिकारी सर्वोत्ता जैसे पीछे हमेशा होता था गिटार में। मेरे गुरु जी विभूषण कावरा जी, उसके पहले इलाहाबाद में थे वो नलिन मजुमदार, वो भी गिटार में पीछे चिकारी हम से बजाना शुरू किए थे, तो वो चालू था पहले से, मगर मैंने उसके सामने चिकारी करके पूरा फ्लेमेंको स्टाइल जैसे होता है ना वेस्टर्न स्टाइल गिटार सीटिंग, उसको पूरा यूज करने के लिए वो किया और पीछे तरफ लगाया करके इसका नाम चतुरंगी किया, और वो 1977 वो चल रहा था, अभी भी चल रहा है वो, दैट रिमेंस ऑन माय लैप मोस्ट ऑफ द टाइम। मैंने जब थोड़ा सा उसे दुनिया देखा, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी का संग किया, जब प्रकृति को संगीत में समझने लगे जो प्रकृति संगीत में कैसे कैसे वो पकड़े जाते हैं, तो मैं डबल डबल तार का साज जोड़ा, जोड़े जोड़े तार मतलब तो दो सा दो पा दो गंधार, इसके ऊपर आप काम करोगे और स्लाइड करोगे, गांधर भी नाम रख के उसका किया था। उसके बाद मेरी बेटी हुई, बच्चा है घर में आया, तो एक बच्चा गिटार दिया लाया मैं आनंदी, 4 साल का यूपी दिल्ली गिटार, दैट वाज ए फर्स्ट टाइम फ्लाइड यूकेलेली इन द वर्ल्ड। और उसके बाद अच्छा चल रहा था ट्रिनिटी, मगर उसके बाद जब मेरे गुरु जी ब्रिजभूषण कावरा जी 2018 के अप्रैल 12 को चल रहे,
उस समय उस दिन रात को मैं कैलिफोर्निया में था, तो सपने में आए, उन्होंने बोला अभी बेटा तूने इतना साहस बनाया, एक आखिर का तू साहस बना जो तेरा मन में काफी दिन से पड़ा हुआ है, ऐसा कोई हाल है तो बना और सारे गुरुओं को तू लिए अंजलि दे, तू से और उसके साथ से तू प्रणाम कर, सबको डेडिकेट कर। तो मुझे वो बचपन का आलिया अकबर खान साहब का सरोद का आवाज और उसके बाद रबाब बैंजो का साउंड और जापानी सामिशन चाइनी जंग देन वो कोरियन गायगम जो ये सब साज प्लीज फूड ये सब का जो टोन जिस लोगों के साथ मैंने काफी कोलैबोरेशन किया, तो वो जो टोन सब था वो लेके मैं एक स्लाइड इंस्ट्रूमेंट बनाया जिसका नाम रखा पुष्पो बिना, जिसके जिसका टॉप है ऊपर चमड़ी का, ऊंट का नहीं है, गिटार तो ऊपर ऊंट का होता है, तो ये मेरा फोर्थ इंस्ट्रूमेंट है। देवाशीष जी आपने एक फिंगर का नया स्टाइल इंट्रोड्यूस किया है जिसमें कि इंडेक्स और फिंगर और थंब का कॉम्बिनेशन है, आप उसके बारे में बताएंगे क्या? अपने हिंदुस्तान में जो हिंदुस्तानी संगीत में जो तंत्र वाद्य है उसमें सबसे पहले जो माना जाता है वो दो उंगली का पाल, उसमें ये तीसरा उंगली ये जो हमारा पिंकी जो है इससे चिकारी को बिना में छेड़ा जाता है। अपने इंस्ट्रूमेंट का स्टाइल में हम का यूज नहीं है, हम का यूज आया है गिटार, जो मैंने बचपन में सीख, चार साढ़े चार ऑक्टेव यू कैन एक्चुअली हैव इन गिटार और छह तार है, और उसमें ये तीनों फिंगर का जो कॉम्बिनेशन बैठता है वो मेरा बचपन का खेलते खेलते आविष्कार। तो वेस्टर्न म्यूजिक में जैसे सीखा उसका जो टेक्निक है वो इंडियन म्यूजिक में अडॉप्ट किया, तो इतना फास्ट ताने बजने लगे। ये पहले गिटार में सीखा तो कभी बजता ही नहीं। अच्छा ये बताइए तो ये टेक्निक जो आपने जिसका आपने शुरुआत करी है या प्रचलन में लाए हैं ये आपके गुरु काबरा जी के टेक्निक से थोड़ा अलग है क्या? बिल्कुल अलग है, क्योंकि पापा मैं उनको पापा कहता हूँ, आज भी पापा ही कहता हूँ, आज भी वो मेरे साथ ही है, मैं ऐसे मानता हूँ। पापा बिना के तरफ बिना के जैसा उन्होंने दोनों मेरे से बजाते, फिर वो हम थोड़ा सा चिकारी पीछे से बजाने के लिए यूज करते, तो मगर हमको उन्होंने नायकी तार में इंट्रोड्यूस नहीं किया, किसी ने नहीं किया। नायकी तार में थंब से हैमर करके बजाने के जो टेक्निक है वो मैंने बचपन में कैसे शुरू हुआ पता नहीं कहाँ से आईडिया आया, मैंने शुरू कर दिया था खेलते खेलते ही। अच्छा बताइए आप बहुत सारे वेस्टर्न म्यूजिशियंस के साथ कोलैबोरेट करते हैं और वेस्टर्न स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंटलिस्ट के साथ कोलैबोरेट करते हैं, तो उसके बारे में आप कुछ बताएंगे? अमेरिकन टूर मुझे पंडित विजय कुमार सिक्सू जी लेके गए थे 1993, उसके बाद मैं 1994-5-6-7 मैं विदेशी अनजाने कल्चर की गिटारिस्ट को गिटारिस्ट के साथ कोलाबोरेशन करने अमेरिका गया, जबकि उनका म्यूजिक ही मालूम नहीं था मुझे क्या म्यूजिक बजा, तो It has been really challenging all the time, always, and very, very interesting for me because it was challenging. 23 days में मैंने 25 concert किया था, एक बार 24 दिन में 24 concert किया था, और वो एक ही जगह पे एक city में नहीं, around entire North America, every day in a new city. That was my first collaboration. उसके बाद शकील भाई और जॉन मैकलॉफ्लिन जी हमको रिमेम्बर शक्ति में इनवाइट किया था एज ए गेस्ट अपीयरेंस, और मैंने उनके एल्बम में भी सैटरडे नाइट इन बॉम्बे रिमेम्बर शक्ति एल्बम भी मैंने बजाया। ईस्ट निवास जी थे तब, रिपु विनायक राम जी थे, हाँ बहुत सारे कलाकार थे,
और शंकर महादेवन भाई थे, तो वो भी एक बड़ा अनोखा अनुभव और एक्सपीरियंस और लर्निंग एक्सपीरियंस, हम्बलिंग एक्सपीरियंस फॉर मी। उसके अलावा इस बीच में मैंने मोरक्को और ईरानियन इंस्ट्रूमेंटलिस्ट के साथ काम किया, मैंने जापानीज चाइनीज ईस्ट यूरोपियन म्यूजिशियंस के साथ काम किया। इसके बाद 2016 में मैंने एक इंटरनेशनल गिटार नाइट करके एक बहुत बड़ा बहुत पॉपुलर शो होता है वो किया अमेरिका में, 39 कॉन्सर्ट किया है 45 डेज में ऑल ओवर कनाडा एंड यूएस। उसके अलावा मैंने अपना एक बैंड बनाया था मॉडर्न इंडिया का, जहाँ पे 3 अमेरिकन और मेरा भाई और मेरी बेटी आनंदी जो इंडियन क्लासिकल एंड जैज सिंगर है, लेकिन एक बैंड बनाया था 70s बैंड, वी हैव ट्रैवल्ड विद द बिग बैंड ऑल ओवर अमेरिका और 3 months। अच्छा, ये बताइए कि हिंदुस्तान में, भारत में क्लासिकल म्यूजिक के लिए कितनी अपॉर्चुनिटीज है नई जनरेशन को? अपॉर्चुनिटीज अभी तो बहुत, जब हम छोटे थे इसका फेस्टिवल नहीं था इंडिया, अब बहुत लोगों के पास पहुंचने का बहुत सारे मीडिया है, कॉर्पोरेट्स है, मार्केटिंग है, प्रमोशंस है, और घर घर तक मोबाइल फोन पे म्यूजिक पहुंच गया है, तो अपॉर्चुनिटीज तो बहुत है। आप किसी भी कोई भी एक प्लेटफॉर्म ले लीजिए, आप किसी के मोबाइल तक पहुंच जाएंगे। अच्छा, कैन इंडियन क्लासिकल म्यूजिक बी मेड इनटू मोर, कैन बी मेड मोर अपीलिंग एंड मोर मेनस्ट्रीम फॉर द जनरल पब्लिक, और शुड इट रिमेन एज इट इज नाउ अ नीश म्यूजिक? नहीं, देखिए भारतीय शास्त्रीय संगीत या कहीं भी क्लासिकल म्यूजिक इज नेवर फॉर मास, इट हैज बीन इंस्टीट्यूशनलाइज्ड, इट हैज बीन कैटेगराइज्ड, इट हैज बीन स्टैंडर्डाइज्ड बाय फ्यू पीपल फॉर ए पर्टिकुलर पर्पस। जब वेस्टर्न म्यूजिक का रेनेसांस हुआ था, तब फोर्ट ईयर्स के बाहर एक म्यूजिक था और कोर्ट के अंदर था वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक। तो हमारे यहाँ पर भी कोर्ट जब आया, उसके बाद क्लासिकल म्यूजिक का डेफिनेशन अलग हो गया। जब ये टेंपल में था, तब क्लासिकल म्यूजिक वॉज मासिकल। हाँ, तब भी प्रीस्ट लोग, पुरोहित लोग और टेंपल का जो ओनर है, उनका फैमिली, राजा हो जमींदार हो, उनका प्रायोरिटी हमेशा रहता था, आज भी वही है। तो म्यूजिक को क्लासिकल से मासिकल करने के लिए सबसे बड़ी चीज जो होनी चाहिए वो ये संगीत खड़े होके गाना बजाना करना चाहिए, क्योंकि खड़े होके जो गाना बजाना है वही पब्लिक, वही पॉपुलर म्यूजिक। हम खड़े होके तो तानपुरा लेके, सितार लेके, गिटार लेके इंडियन क्लासिकल म्यूजिक नहीं करते, हम तो बैठना पड़ता है। तो पॉपुलरिटी मतलब यंग एज को उसमें आकर्षित करना। यंग एज का म्यूजिक दुनिया में है हिप हॉप, डांसिंग म्यूजिक, रॉक म्यूजिक, तो जिसमें आप खड़े होकर आपका जो एनर्जी आप दिखाने वाले जो म्यूजिक, वो एनर्जी अगर दिखाएंगे तो आप बैठ के कितना एनर्जी दिखा सकते, आपको इंस्ट्रूमेंट का या वोकल का लाउड आप करा सकते, अगर आपका फिजिकल एनर्जी आप कैसे दिखा सकते। हमारा इंडियन म्यूजिकल इज वेरी मच इंट्रोवर्ट म्यूजिक, ये अंदर की जो दर्शन है, अंदर का जो भावना है, अंदर का जो शक्ति है, जो प्यार है, वो सुर और ताल के जरिए लोगों तक एक एक किस्म का कोशिश है पहुंचाने का, उनको शांति प्रदान करने का। राग संगीत का मेन रस है शांति। हमारा संगीत श्रृंगार या तो हास्य रस से शुरुआत नहीं है, लोग मूवी भी देखते हैं एक्शन थ्रिलर में, उसमें पॉपुलरिटी, उसमें टीआरपी मिलता है, उसमें सब कुछ। हमारे संगीत टीआरपी वाले संगीत है नहीं, ये तो आप
तो जितना आप परेशानी में रहेंगे, जितना दुख में रहेंगे, उतना ही आप इंडियन कल्चर म्यूजिक सुनेंगे, क्योंकि ये आपके लिए दवाई है। तो मेरा ये कोशिश था इंडिया से वेस्टर्न लोगों को सर, मेरा साज इतना कुछ आपने जो क्वेश्चन पहले किया था, मैं चार चार साज इसलिए बनाया ताकि लोगों को एक्सपेक्ट करे। कोई साधु महाराज करते क्या है, ऊपर पगड़ी बांधते हैं, सैफ्रॉन पहनते हैं, माला पहनते हैं अट्रैक्ट करने के लिए। मेरा वो जो है ना, वो मेरा ये चारों साज है ताकि मैं ये लोग देखे, लोगों को अट्रैक्ट कर सकते। आइए आओ बेटा, आओ बाबा, आके सुनो हमारा संगीत क्या चीज। आपको भी तो ग्रैमी नॉमिनेट हुआ है। दो बार हुआ था, एक तो मेरा खुद का कलकत्ता क्रॉनिकल, जो मैंने अलग अलग कलकत्ता में सुना हुआ जो जो गाना बजाना बचपन से सुना, क्लासिकल से, फोक से, फ्लेमेंको से, सब छोटा छोटा पीसेस बना के मैंने अपना अपना अलग अलग साजों में बजाया। फिर कर्नाटिक स्टाइल का भी बजाया, हिंदुस्तानी स्टाइल का भी बजाया, वो था। और दूसरा जॉन मैकलॉफ्लिन जी का फ्लोटिंग पॉइंट एल्बम, वो भी आया था। फिर वो रिमेम्बर शक्ति भी ग्रैमी में आया था, जिसमें मैंने बजाया। बहुत अच्छा लगता है। Recognition is always good, you know, it always encourages you to do more. Yes, of course, it is inspiring. अच्छा, आप भी तो म्यूजिक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करते हैं? स्लाइड गिटार जो मेरा सब्जेक्ट है, उसका दुनिया में एक ही फेस्टिवल होता है, वो है इंडिया इंटरनेशनल गिटार फेस्टिवल, जो मैं करता हूँ। 2014 से मैंने शुरू किया, मेरे गुरु पंडित भूषण कालरा जी को डेडिकेट करके। 7 सालों में हमने 6 कॉन्सर्ट 6 फेस्टिवल प्रोड्यूस किया, उसमें दुनिया भर की सिर्फ स्लाइड गिटार नहीं, वेस्टर्न क्लासिकल, नायलन स्ट्रिंग गिटारिस्ट, जैज गिटारिस्ट, फ्लेमेंको गिटारिस्ट एंड स्लाइड गिटार का अलग अलग जो रिपर्टोयर है, जैसे ब्लू ग्रास डोको गिटार, जैसे हवाईयन फ्लैक्सी गिटार, हवाईयन लैप स्ट्रिंग गिटार, इंडियन स्लाइड गिटार, ये सारे मेरे फेस्टिवल में हुआ है। आप खुद एक बहुत ही नोन एंड रिस्पेक्टेड गुरु हैं और हजारों बच्चों को आप ये सिखा रहे हैं गिटार, तो ऑनलाइन ही सिखाते हैं कि अभी कोरोना की वजह से ऑनलाइन हो गया और फिर बाद में आप ऑफलाइन सिखाएंगे? बाद में ऑफलाइन भी सिखाऊंगा और ऑनलाइन भी चलेगा, क्योंकि ऑनलाइन अच्छा हुआ है, क्योंकि काफी ऐसे बच्चे हैं दुनिया भर की जो कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, पिताजी माताजी स्पॉन्सर करते हैं उनका एजुकेशन, उनके लिए फ्लाइट का खर्चा, वीजा वीजा बनाने का सब झंझट वो नहीं रहेगा, वो ऑनलाइन कर सकेंगे। जो आके गुरुकुल में मेरे पास आके रह के सीखे सीखे गए हैं, ऐसे काफी वेस्टर्न एंड इंडियन बच्चे हैं जो गुरुकुल में सीखे हैं मेरे पास रह के, और वो भी ओपन हो जाएगा कोरोना चला जाएगा तो मेरा घर तो 24/7 हमेशा के लिए ओपन रहा और वही रहेगा सबके लिए। आप मुझे कल जब हम लोग बातचीत कर रहे थे तो आपने बताया था कि लॉकडाउन के टाइम में आपने बहुत कुछ उन चीजों को टेक अप किया है जो पहले छोड़ चुके थे, जैसे कि पेंटिंग आपने बहुत करी है और आपने लिखा भी है बहुत। मैंने 118 पेज का अपने हाथ से अपना पूरा जिंदगी को, जितना याद है, जितना मुझे लगा, पूरे भले सभी तेरे, तो सब लिख डाली, तो मैंने लिख डाला सारा, तो उसको अभी एडिटिंग में जाएगा, उसके बाद देखता हूँ अगर प्रकाशन होगा, पब्लिश हो रहा है या अनपब्लिश रहेगा, मगर लिख लिया मैंने पूरा। मैंने 4 राग का सृष्टि किया है ये पिछले 2 साल में, उसमें से 3 ये कोरोना के समय, राग चंद्रमालिका, राग पलाश प्रिया और राग शिव मोहिनी और चौथा राग जो मैंने पहले किया वो है शंकर ध्वनि।
ये चार राग का तैयारी किया। अब उसके बाद मैंने कुछ कविताएं भी लिखी। फैमिली के साथ आपने कैसे टाइम बताया, क्योंकि सभी घर में रहते होंगे? मेरी बेटी जो गाने वाली है, इज लर्निंग इन MMIMS, वो तो मुंबई में एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक के ऊपर परफॉर्मिंग आर्ट्स में डिग्री कर रही है, वो वहाँ पे अटकी हुई है, वो आ नहीं पाई। तो उसका अगले हफ्ते से ऑनलाइन क्लास शुरू हो जाएगा आपका 6 मंथ। और मेरा बेटा यहाँ पे है, भी बेटा के साथ खूब मतलब रियाज तो करता ही हूँ, सिखाता भी हूँ, और उसके साथ साथ अलग अलग खाने का एक्सपेरिमेंट हो रहा है। अभी मूवी देख लेता हूँ बैठ के, टीवी सीरियल देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा वो सुष्मिता सेन का कोई नया टीवी सीरियल आया है, और बहुत बहुत पुराने पुराने रिकॉर्डिंग सुन रहा हूँ। मेरा फेवरेट है मेघा मास्टर जी, तो रात को 3 बजे 3:30 बजे 4 बजे तक मेरा मेरे छोटे से रूम में तो वो स्पीकर में उनका गाना चलता ही रहता है यूट्यूब से। क्या क्या कौन सा आपका उनका गाना आपको पसंद है? वो जो हम में तुम में करार है। देवशी जी, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट इन टाइम एंड शेयरिंग योर ब्यूटीफुल एक्सपीरियंसेस विद अस। आपका बहुत धन्यवाद है। थैंक यू जी सो मच, एंड गॉड ब्लेस टू कला कहानी, एंड माय लव एंड ग्रेटिट्यूड टू ऑल द गुरुज, एंड माय नमस्कार एंड लव टू देम। थैंक यू। Vikrata smaraya, kritasmaraya cha, vikrata smaraya.